आज मंदिर आ गए। चलो पहुंच गए मंदिर। प्रभात तुझा फटाक से प्रसाद लेके आ। अजय एक प्रसाद पैकेट देना। 50 वाला दो कि 100 वाला? 20 वाला नहीं है। इसमें तो नारियल ही नहीं आता भैया। एक काम करो 50 वाला ही दे दो। ये ले भाऊ प्रसाद। कुछ गपला तो नहीं किया बे? भाऊ पूजा पाठ के मामले में गपला नहीं करता कभी मैं। ठीक है चलो फिर। अबे हईड बे, दुकानदार ने तिरंजीच नहीं दिया। भाऊ पुजारी ने निकाल लिया होगा। हो क्या? संतोष ये ले इसको छील तो। हनुमान के नाम से दे दो बाबा थोड़ा सा। ये लो भैया। कितना कमा लेते हो भैया दिन का? यही कुछ 2-3 हजार रुपए कमा लेता हूँ। बढ़िया काम है यार तुम्हारा तो। चलो बे। अबे संतोष मैं क्या बोलता हूँ? अबे क्या कर रहे हो तुम वहां पर बे? भाऊ भीख मांग रहे। तेरे पास काम करना पुसाता नहीं है। 150 रुपए में गांड पड़े तक की काम लेता है तू। तेरे पास काम करने से अच्छा तो हम भीख मांग के 2-3 हजार रुपए कमा लेंगे। मांगो सालो भी।